अस्सलाम वालेकुम जी, हम आए हैं फैसल लॉक मासी की तरफ से। ये हमने एक लॉक इंस्टॉल किया है। ये जो थंब इम्प्रेशन पे भी था, ये देखें, ये जो लॉक है ये फेस रिकॉग्नाइज भी है, थंब इम्प्रेशन पे भी है, और ये आपके फेस आईडी पे और अंदर बाहर से कैमरा। ये देखें हम ये अब बंदा, अब ये हमने ये डोर लगाया है, ठीक है। अब हम बाइट देख रहे हैं कि कौन है, कोई है कि नहीं है। तो इसको जब भी कोई देख के तो हम इसको खोल सकते हैं, ठीक है। कैमरा ऑन करके ये लॉक हो गया, ठीक है। अब इसी तरह बाहर से आपको चेक करवाते हैं। मैं बाहर जाना तो सही, कैमरा सेंटर के बटन पे लॉक हो गया जी, लॉक हो गया। लॉक है।